ये है डीवा एक्वा VX 6 kg वॉशिंग मशीन जो मैंने फ़्लिपकार्ट से परचेज़ की थी। और इसका ये जो पोर्शन है ये फाइबर है। पहले ये जो था ग्लास में था कंपनी का, अब आप देख रहे हो ये फाइबर है पूरा। आप सोच के देखिए, पैसा बचाने के लिए कंपनी कस्टमर को किस तरीके से फ्रॉड कर रही है, गिलास की जगह पर फाइबर दे रही है। फाइबर देखो, प्रॉपर फाइबर है। और एक वॉश किया है मैंने इसको अभी तक, इसके अंदर स्क्रैचेस देखो एक वॉश में, आप देख पा रहे होंगे, शायद ज़्यादा नहीं दिख रहा, लेकिन ये देखिए पूरा स्क्रैचेस आ गए हैं एक वॉश में। अभी तक मैंने सिर्फ एक वॉश किया है। अगर इसके अंदर 1 महीना भी मैंने वॉश कर दिया तो इस फाइबर का क्या हाल होने वाला है ये देखिए। मेरे पास पहले भी IFB की एक्वा एलिना एक्वा थी और उसके अंदर ये गिलास था, अब ये फाइबर है। फाइबर, प्रॉपर फाइबर, देखो सुन पा रहे हैं आप, फाइबर कितनी लो क्वालिटी का फाइबर है। अगर इसके अंदर आप 1 महीने भी वॉश करोगे तो आप समझ लो कि आपकी मशीन का क्या हाल होने वाला है। डीवा एक्वा VX फाइबर।